कमाल होने जा रहा है दोस्तों। ऐसा कमाल जो आपके होश उड़ा देगा। इनमें से कोई एक पत्ता चुने। चुन लिया। जो भी पत्ता चुना उसे अपनी गांड में ले लें। इन पत्तों का इस वीडियो से कोई लेना देना नहीं, क्योंकि आज हम आपको ऑमलेट पलटना सिखाएंगे। देखिए दोस्तों, ऑमलेट की बिना माँ चौधे उसे पलटना किसी कमाल से कम नहीं है। ऑमलेट पलटने के लिए आपको चाहिए होगी एक चपटी करछी। यदि आपके पास चपटी करछी नहीं है तो बहन के लोड़ों ऑमलेट की जगह टट्टी खा लो। टट्टी खाने से याद आया, खरगोश एक ऐसा जानवर जो खुद ही का गू खाता है। आखिर ऐसा क्यों? क्या खासियत है इस जायके में? क्या गाजर कम पड़ गए? हमारी जेब कतरों के घर जन्मी रिसर्च टीम के किए गए सर्वे के अनुसार 73% गंडवों का लोलियों से मन भर चुका है। अब वह गाजर से काम चला रहे हैं। तो दोस्तों, इसी कारण खेतों से गाजरों की चोरी अपनी चरम सीमा पे है। यदि आप किसी ऐसे गंडवे को जानते हैं तो उसे टैग करना ना भूलें। खरगोशों को इंसाफ दिलाना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।